राम भगति भूषित जिय जानी, सुनी है सुजन सराही सुबानी। कभी न हो नहीं वचन प्रवीणु, सकल कला सभी विद्या हीनु। राम भगति भूषित जिय जानी, सुनी है सुजन सराही सुबानी। कभी न हो नए वचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनु। सज्जनगण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं न तो कवि हूं न वाक्य रचना में ही कुशल हूं, मैं तो सब कालों तथा सब विद्याओं से रहित हूं। आखर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविधि प्रकार। आखर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधान। भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण है विविध प्रकारा। नाना प्रकार के अक्षर अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भाव और रसों के अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। कविता विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूं लिख कागद कोरे। कविता विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूं लिख कागद कोरे। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है, यह मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथ पूर्वक सत्य सत्य कहता हूं। भनित मोर सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक राम विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुनि है समुति, सो विचार सुनि है सुमति। जिनके विमल विवेक, सियावर रामचंद्र शंकर हरिओम। जय जय सीताराम। भनित मोर सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुनि है सुमति। जिनके विमल विवेक, सियावर रामचंद्र शंकर हरिओम। जय जय सीताराम। मेरी रचना सब गुणों से रहित है। इसमें बस जगतु प्रसिद्ध एक गुण है, उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है इसको सुनेंगे। यही मारा गोपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जय जपत पुरारी। यह मां रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण सुत सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जय जपत पुरारी। इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है। वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे माता पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जाप करते हैं। भनित विचित्र सुख विकृत जो, राम नाम बिनु सोहन सो। विदु बदनी सब भांति सवारी, सोहन बसन बिना बर नारी। भनित विचित्र सुख विकृति जो, राम नाम बिन सोहन सो। विदु बदनी सब भांति सवारी, सोहन बसन बिना बर नारी। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं आती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित
होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती। सब गुण रहित कुकी बकृत वाणी, राम नाम असे अंकित जानी। सादर कहिया सुनाई बुध ताही, मधुकर सरिस संत गुण ग्राही। सब गुण रहित कुकविकृत वाणी, राम नाम जस अंकित जानी। सादर कह सुनाए बुध ताही, मधुकर सरिस संत गुण ग्राही। इसके विपरीत कुकबी की रची हुई सब गुणों से रहित कविता को भी राम के नाम एवं यश से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदर पूर्वक कहते और सुनते हैं, क्योंकि संत जन भोरे की भांति गुण ही को ग्रहण करने वाले होते हैं। यद्यपि कवि तेरा से कहु नाही, राम प्रताप प्रगट यही माही। सोई भरोसे मोरे मन आबा, तेन सुसंग बड़ा पनु पाबा। यद्यपि कवित्र रस एक नाही, राम प्रताप प्रगट यही माही। सोई भरोस मोरे मन आवा, कैन सुसंग बड़प्पन पावा। यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले संग से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया। धूमौता जहि सहज कर आई, अगर प्रसंग सुगंध बसाई। भनित भदेश वस्तु भल बरनी, राम कथा जग मंगल करनी। धूमा तजो सहज करवाई, अगर प्रसंग सुगंध बसाई। भनित भदेश वस्त्र भल बरनी, राम कथा जग मंगल करनी। धुआं भी अगर के संग से सुगंधित होकर अपने स्वाभाविक कड़वेपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य भद्दी है, परंतु इसमें जगतु का कल्याण करने वाली राम कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है। इससे यह भी अच्छी ही समझी जाएगी। मंगल करण कलिमल हरणी, तुलसी कथा रघुनाथ की। गति कूर कविता सरित की, जो सरित पावन पाथ की। प्रभु सुजस संगति भरित भली, हुई है सुजन मन भावनी। भव अंग भूति मसान की, सुमिरत सुहावन पाविनी। मंगल करण कलिमल हरण, तुलसी कथा रघुनाथ की। गतिकूर कविता सरित की, जो सरित पावन पाथ की। प्रभु सुजस संगति भनित भली, हुई सुजन मन भावनी। भव अंग भूत मसान की, मूरत सुहावन पावनी। तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी की कथा कल्याण करने वाली और कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी इस भद्दी कविता रूपी नदी की चाल पवित्र जलवारी नदी गंगा जी की चाल की भांति टेढ़ी है। प्रभु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से यह कविता सुंदर तथा सज्जनों के मन को उभाने वाली हो जाएगी। शमशान की अपवित्र राख भी श्री महादेव जी के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र करने वाली होती है। प्रिय लागे अति सब इमम, भनित राम जस संग, राम भनित राम जस संग। दार विचार करे को बंदिय मलय प्रसंग, सियावर रामचंद्र शंकर हरिओम। जय जय सीताराम। प्रिय लागे अति सबय मम, भनित राम जस संग। दार विचार को करे को बंदे मलय प्रसंग, सियावर रामचंद्र शंकर हरिओम। जय जय सीताराम। बंदौ बाल पैसोहि राम, सब सिद्धि सुलभ जपत जिसु नाम।
श्री राम जी के यश के संग से मेरी कविता सभी को अत्यंत प्रिय लगेगी। जैसे मलय पर्वत के संग से काष्ठ मात्र चंदन बनकर बंदनीय हो जाता है, फिर क्या कोई काठ की तुच्छता का विचार करता है। श्याम सुरभु पई बिसद अति गुणद करई सब पान, राम गुणद करई सब पान। गिरा ग्राम सिया राम जस गावे सुनय सुजान, सियावर रामचंद्र शंकर हरिओम, जय जय सीताराम। श्याम सुरभि पै बिसद अति गुणद करय सब पान, गिरा ग्राम सिया राम जस गावे सुनय सुजान, सियावर रामचंद्र शंकर हरिओम, जय जय सीताराम। श्यामा गौ काली होने पर भी उसका दूध उज्जवल और बहुत गुणकारी होता है, यही समझकर सब लोग उसे पीते हैं। इसी तरह गवारू भाषा में होने पर भी श्री सीताराम जी के यश को बुद्धिमानी लोग बड़े चाव से गाते और सुनते हैं। मन मानिक मुकता छवि जैसी, अहि गिरि गज सिर सोहन तैसी। नपकृत तरुणी तनु पाई, लय सकल शोभा अधिकाई। मन मानिक मुकुता छवि जैसी, अहि गिरि गज सिर सोहन तैसी। नप किरीट तरुणी तनु पाई, लय सकल शोभा अधिकाई। मणि माणिक और मोती की जैसी सुंदर छवि है, वह सांप पर्वत और हाथी के मस्तक पर वैसी शोभा नहीं पाती। राजा के मुकुट और नवयुवती स्त्री के शरीर को पाकर ही ये सब अधिक शोभा को प्राप्त होते हैं। तैसे सुकवि कवित बुध कएहि, उपज अनंत अनंत छवि लएहि। भगति हेतु विधि भवन बिहाई, सुमिरत सारद आवति धाई। तैसे सुकवि कवित बुध कएहि, उपज अनंत अनंत छवि लएहि। भगत हेतु विधि भवन बिहाई, सुमिरत सारद आवति धाई। इसी तरह बुद्धिमानी लोग कहते हैं कि कुकवी की कविता भी उत्पन्न और कहीं होती है और शोभा अनंत कहीं पाती है। अर्थात कवि की वाणी से उत्पन्न हुई कविता वहां शोभा पाती है जहां उसका विचार प्रचार तथा उसमें कथित आदर्श का ग्रहण और अनुसरण होता है। कवि के स्मरण करते ही उसकी भांति के कारण माता सरस्वती जी ब्रह्मलोक को छोड़कर दौड़ी आती हैं। रामचरित सर बिनु अन बाए, सो समझाहि न कोटि उपाय। कवि कोविद अस हृदय विचारी, गाबै हरि जस कलिमल हारी। रामचरित सर बिनु अनवाय, सो श्रम जाय न कोटि उपाय। कवि कोविद अस हृदय विचारी, गावै हर जस कलिमल हारी। माता सरस्वती जी की दौड़ी आने की वह थकावट रामचरित रूपी सरोवर में उन्हें नहलाए बिना दूसरे करोड़ों उपायों से भी दूर नहीं होती। कवि और पंडित अपने हृदय में ऐसा विचार कर कलयुग के पापों को हरने वाले श्री हरि के यश का ही गान करते हैं। कीने प्राकृति जन गुण गाना, सिर धुन गिरा लगति पछिताना। हृदय सिंधु मति सीप समाना, स्वात शारदा कहि सुजाना। कीने प्राकृत जन गुण गाना, सिर धुन गिरा लगत पछिताना। हृदय सिंधु मति सीप समाना, स्वात शारदा कहि सुजाना। संसारी मनुष्यों का गुणगान करने से माता सरस्वती जी सिद्ध होकर पछताने लगती हैं कि मैं क्यों इसके बुलाने पर आई। बुद्धिमानी लोग हृदय को समुद्र, बुद्धि को सीप और सरस्वती को स्वाति नक्षत्र के समान कहते हैं। जो बर बस बारी बारी विचारी, होई कवित मुक्ता मन चारी। जो
बर बस बर बार विचारू हुए कवित मुक्ता मन चारू। इसमें यदि श्रेष्ठ विचार रूपी जल बरसता है तो मुक्ता मणि के समान सुंदर कविता होती है। जुगत भेद पुनि हो ही आई रामचरित बरताग राम रामचरित बरताग। पहिरई सज्जन विमल उर शोभा अति अनुराग सियावर रामचंद्र शंकर हरिओम जय जय सीताराम। जुगत भेद पुनि पोहई रामचरित बरताग पहिरई सज्जन विमल उर शोभा अति अनुराग सियावर रामचंद्र शंकर हरिओम जय जय सीताराम। कविता रूपी मुक्ता मणियों को मुक्ति से भेद कर फिर रामचरित्र रूपी सुंदर तागे में पिरोकर सज्जन लोग अपने निर्मल हृदय में धारण करते हैं, जिससे अत्यंत अनुराग रूपी शोभा होती है। वे आत्यंतिक प्रेम को प्राप्त होते हैं। जे जन में कलिकाल कराला करतब 22 बेस मराला। चलत कुपंथ बेद मग छाड़े कपट कलेवर कलिमल भाड़े। जे जन में कलिकाल कराला करतब 22 बेस मराला। चलत कुपंथ बेद मग छाड़े कपट कलेवर कलिमल भाड़े। जो कराल कलियों में जन्मे हैं, जिनकी करनी कोय के समान है और बेस हंस का सा है, जो वेद मार्ग को छोड़कर कुमार्ग पर चलते हैं, जो कपट की मूर्ति और कलयुग के पापों के भारे हैं। वंचक भगत कहाए राम के किंकर कंचन को काम के। जिनमा प्रथम रेख जग भोरी धीग धर्म ध्वज धंधक धोरी। वंचक भगत कहाय राम के किंकर कंचन कोह काम के। जिनमा प्रथम रेख जग मोरी धीग धर्म ध्वज धंधक धोरी। जो श्री राम जी के भक्त कहलाकर लोगों को ठगते हैं, जो धन लोभ क्रोध और काम के गुलाम हैं, और जो धीगा धीगी करने वाले धर्म ध्वजई धर्म की झूठी ध्वजा फहराने वाले हैं, दंभी और कपट के धंधों को बोझ ढोने वाले हैं। संसार के ऐसे लोगों में सबसे पहले मेरी गिनती है।